अरे क्या यार भाई, आप सारे दिन इस हैंकी के लिपटे रहते हो। अरे पूछ ही मत यार भाई, पहले तो सिर्फ जुकाम जुकाम था, अब तो खांसी भी साथ में हो गई। नहीं। इतनी तकलीफ होती है ना, गला ऐसा लग रहा है बस छिल गया है अंदर से। होले होले से हवा लगती है, होले होले से दवा लगती है। वे यार, चीख आ भी नहीं रही और लग रहा है चीख आ भी रही है। क्या हो रहा है? भाई ये ले चॉकलेट, बड़ी मस्त है। क्या बात कर रहा है भाई, मेरी फेवरेट है, ला यार। भाई मेरे को टेस्ट ही नहीं आ रहा इसमें, भाई कैसे जुकाम लग गई।